हेलो माय फ्रेंड्स, केपी हेल्थ केयर चैनल सुनने के लिए सबका स्वागत है। दोस्तों, आज का मेरा टॉपिक है जूनियर कफ सिरप, एक खांसी के बारे में जो चाइल्ड के लिए स्पेशल दवा है। दोस्तों, इसके बारे में थोड़ा सा आपको बता देते हैं क्या क्या पड़ा हुआ है। डेक्सट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोक्लोराइड, फेनिलफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरोफेनामीन मेलिएट पड़ा हुआ है। इसमें ये आइटम पढ़ने से एक कारगर दवा एक हो रही है साबित। इसका नाम है जूनियर कफ सिरप। ये दोस्तों, इसकी प्राइस के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं। 70 रुपीज़ इसका प्राइस है। दोस्तों, इसका एक्सपायरी डेट के बारे में थोड़ा सा आपको बता देता हूँ। दोस्तों, 9वें महीने 2019 की बनी हुई है और 8वें महीने 2021 तक एक्सपायरी डेट है इसका। दोस्तों, 2 साल से कम बच्चों को 1 टास्कफुल 3 टाइम पिलाएं और 1 साल से कम बच्चों को आधी चम्मच 3 टाइम पिलाएं। और दोस्तों, इसको पिलाएं और आजमाएं ज़रूर। दोस्तों, ये क्योंकि एक परफेक्ट दवा है, छोटे बच्चों के लिए एक कारगर दवा हो रही है साबित। इसको मैं कई पेशेंट को पिला करके इसको आजमा चुके हैं। दोस्तों, इसको आप लोग अपने फ्रेंड्स को, दोस्तों को शेयर करें। दोस्तों, क्योंकि नई नई जानकारियों के बारे में लोगों को पता चले। दोस्तों, आज का वीडियो यही है। दोस्तों, आज आप लोग इसको सुन करके शेयर, कमेंट एवं सब्सक्राइब ज़रूर करें। दोस्तों, क्योंकि आगे फिर आप लोगों को सबसे पहले जानकारियाँ प्राप्त हो जाएगी। दोस्तों, आज का मेरा यही वीडियो है, यहीं पे समाप्त हो रहा है। और दोस्तों, अलविदा दोस्तों, बाय बाय दोस्तों।